कटिंग करते हैं। दोनों जोर जोर से हंसने लगे। अब बिल्लू की बारी थी। दावत के लिए कपड़े तो एकदम साफ होने चाहिए, बिल्लू ने कहा और एक छोटी सी इस्त्री ले आया। बिल्लू ने चिंटू के ऊपर धीरे से इस्त्री रखी। इस्त्री तो बिल्कुल ठंडी थी, गुदगुदी हो रही है। चिंटू हंसते हंसते लोटपोट हो गया। खाना तैयार था। उन्होंने मेज पर गेंदे, धागे और एक बटन का सूप परोसा। चिंटू एक गेंद के ऊपर चढ़कर चिल्लाया, ये मैं हूँ, ये मेरे दोस्त हैं और यहाँ हमारी दावत की पौड़ी हो रही है। तीनों दोस्त अपनी मजेदार दावत खाकर खूब हंसे और खेले। उनकी दोस्ती की रेसिपी सबसे अच्छी थी।